दुबले पतले हैं। चलो इनको भी यहाँ पे रख दे रहा हूँ मैं। ये भी आराम से एक काम करता हूँ, उसको भी निकालता हूँ मैं। और गाइस इसको भी निकाल लिया है हमने, देख सकते हैं। ये देखो गाइस, अगर हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए जल्दी जल्दी से। तो देख सकते हैं कितना ही प्यारा है बच्चा।